अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले दरूद शरीफ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबीय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। डियर फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे और मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बेशुमार खुशियाँ अता फरमाए। फ्रेंड्स, आज जिस गाड़ी के बारे में हम बात करेंगे ना, वो 2022 मॉडल सुजुकी आल्टो है। उस गाड़ी में एरर ये है कि फ्रेंड्स, ओनर का कहना है कि कुछ दिनों से 15 से 20 दिन हो गए हैं, वो गाड़ी को जब स्टार्ट करते हैं तो गाड़ी के इंजन कंपार्टमेंट से ना आवाज़ें आने लग जाती हैं। और जब गाड़ी रनिंग करते हैं, रोड टेस्ट गाड़ी जब चल रही होती है रोड के ऊपर, तब जब वो एक्सेलरेट करते हैं ना गाड़ी को, उस टाइम भी जो है ना गाड़ी के इंजन में से ना तरह तरह की आवाज़ें आती हैं। ये गाड़ी जो सुजुकी आल्टो है ना फ्रेंड्स, इसको डायग्नोज करते हैं। इसकी जो नॉइस है, इंजन कंपार्टमेंट में से जो नॉइस आती है उसको डायग्नोज करते हैं। उसको डायग्नोज कैसे करते हैं, ये जो तरीकाकार है ना फ्रेंड्स, वो मैं आपको बताऊंगा। और ज़्यादातर ये आल्टो गाड़ी जो है ना फ्रेंड, बहुत ज़्यादा बार सर्विस करवाने से ना इसके अल्टरनेटर में जो है ना, जो जनरेटर होता है गाड़ी का, जो बैटरी को चार्ज करता है, ज़्यादातर सर्विस करवाने से ना उसके अल्टरनेटर के अंदर पानी चला जाता है। अल्टरनेटर के अंदर 2 बैरिंग होते हैं। बैरिंग ये चल चल के जो बैरिंग की सीलें होती है ना, वो कमज़ोर हो जाती हैं। सर्विस करवाने के बाद पानी जो है उनमें चला जाता है, मिट्टी वगैरह चली जाती है। जो अल्टरनेटर के बैरिंग है ना, वो नाइस करने लग जाते हैं। 1-2 गाड़ियाँ थी जिनके मैंने बैरिंग रिप्लेस किए थे। अब ये जो गाड़ी है ना, मैंने सोचा उसके अंदर एक ट्रिक है फ्रेंड। जब आप अल्टरनेटर के बैरिंग रिप्लेस करते हैं ना, उसके अंदर एक ट्रिक है। जैसे आप सुजुकी मेहरान, सुजुकी रावी और सुजुकी बोलान के करते हैं ना, उस तरीके से जो इसके बैरिंग है वो रिप्लेस नहीं होते। इसका जो बैरिंग है ना, रिप्लेस करने की एक ट्रिक है। अगर उस तरीके से आप इसको रिप्लेस करेंगे, अगर कोई बंदा पहले मरतबा इसको करेगा ना, अगर वो केयरफुली नहीं करेगा, ध्यान से इसका बैरिंग रिप्लेस नहीं करेगा, जो इसका रूटर वाला बैरिंग होता है ऊपर प्लेट वाला, अगर वो बैरिंग ध्यान से रिप्लेस नहीं करेगा तो ऊपर वाली जो प्लेट है वो ख़राब हो जाएगी। तो फ्रेंड, मैं आपको इंशाल्लाह बताऊंगा, स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा और ए से लेकर जेड तक बताऊंगा कि इसका जो बैरिंग है वो किस तरह से रिप्लेस करते हैं। पहले मैं आपको बताता हूं कि इसका अल्टरनेटर में से जब आवाज़ आती है तो किस तरह से जो है आप इसको डायग्नोज करते हैं कि अल्टरनेटर में से आवाज़ है या इसकी वाटर बॉडी में से आवाज़ है या इसके एडजस्ट वाली जो पुली होती है उसमें से आवाज़ है। अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, हमारी वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन, घंटी का बटन दबा दें, प्रेस कर दें, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोज़ जो है ना वो आपको बआसानी मिल सके। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो का लिंक जो है ना, जो नए लड़के हैं, सीखने वाले हैं, उनके साथ भी शेयर करें ताकि उनके इल्म में भी इजाफा हो, उन्हें भी पता चले अगर गाड़ी के इंजन कंपार्टमेंट से कोई शोर आता है, कोई आवाज़ आती है, किस तरह से उसको डायग्नोज करना है और किस तरह से उसको क्लियर करना है। अभी आते हैं अपनी गाड़ी के एरर की तरफ। मैं आपको दिखाता हूँ कि इस गाड़ी में क्या मसला है और गाड़ी कैसे मसला कर रही है, किस तरह से इसके इंजन कंपार्टमेंट से नॉइस वगैरह आ रही है। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। अगर गाड़ी को ज़्यादा एक्सेलरेट करते हैं तो फिर जो शोर की आवाज़ है ना वो ज़्यादा आ जाती है। इसी तरह से मसला आ रहा है ना। हमने इसकी जो नॉइस होती है ना, इसका जो शोर होता है उसको डायग्नोज किया है। तो शोर जो है ना ज़्यादा जो है वो अल्टरनेटर से आ रहा है, जनरेटर से, और जो हल्का सा शोर है ना वो इसकी कैटालिटिक कन्वर्टर में से आ रहा है। फिर हमने इसके जो बेल्ट होता है ना, इंजन वाला बेल्ट होता है पुलियों वाला, वो बेल्ट हमने रिमूव किया, अलग से ना एक चीज़ को हाथ से घुमाया है। जब इसके अल्टरनेटर को घुमाया तो इसका अल्टरनेटर जो है ना वो शोर कर रहा था। अभी जो है ना इसका बेल्ट उतरा हुआ है। पुलियों से हाथ हटा लेना यार। अभी गाड़ी को मैं लगा रहा हूँ सेल्फ। अगर इंजन में से कोई आवाज़ होगी ना, ये हमको बता देगा। अभी गाड़ी को हल्का से एक्सेलरेट करना, आप जल्दी से एक्सेलरेट करके छोड़ देना। हाँ हाँ, ये जो आप फड़ फड़ की आवाज़ सुन रहे हैं ना वो इधर में से आ रही है। अभी जो है ना इसका बेल्ट हमने उतारा हुआ है, ये अभी आप देख सकते हो, ये बेल्ट हमने इसका उतारा हुआ है। गाड़ी बंद कर दें। एक जो आवाज़ है ना, या तो इसकी सील लीक है या इसके अंदर जो फ़िल्टर होते हैं वो फ़िल्टर इसके जो है ना ब्रेक हैं। और जो दूसरी इसमें आवाज़ आ रही थी ना, वो अभी मैं आपको सुनवाने लगा हूँ। अभी आप फील करेंगे इसकी जो नॉइस है ना, जनरेटर में से, अल्टरनेटर में से आ रही है। ये इसकी आवाज़ है। अभी मैं मोबाइल थोड़ा नीचे कर देता हूँ, फिर आपको मैं ना घुमा के ना चेक करवाता हूँ। ये अभी आप गौर कीजिएगा। इसके अल्टरनेटर में से आवाज़ आ रही है। इसका अल्टरनेटर खोलने के लिए ना पहले इसका जो बेल्ट होता है ना, इसके एडजस्ट वाली जो पुली होती है, उस पे से जो बेल्ट है ना वो उतारना पड़ता है। पुली जो है
ठहरी भी रही, अगर रिमूव कर लेंगे तो कोई मसला नहीं है। इसके एडजस्ट वाली जो पुली है, और अल्टरनेटर जो है ना इसका, ये 10 mm का बोल्ट है, नट है करंट वाला, और एक इसका कनेक्टर है, ये रिमूव करेंगे। उसके बाद ये 12 का इसका mm का बोल्ट है, और एक 14 mm का है नीचे बोल्ट है। वो सारे क्या कहते हैं, दोनों रिमूव करके ना इसका जो अल्टरनेटर है ना वो बैक साइड से आप निकाल लेंगे। फिर मैं दिखाता हूँ अल्टरनेटर में जो इसके बैरिंग है ना वो शोर कर रही है। कंप्लीट जो है ना स्टेप बाय स्टेप ना मैं ये जो वीडियो है वो आपके साथ शेयर करेंगे इसको फॉल्ट को क्लियर करने की। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखें ताकि आपके नॉलेज में काफ़ी इजाफा हो। और ये जो वीडियो है ना, नए लड़के जो काम सीख रहे हैं, इस वीडियो का लिंक उन तक भी शेयर करें ताकि उनके भी इनमें इजाफा हो। और ये जो नॉइस वगैरह आती है ना, डायग्नोस करने का जो तरीक़ाकार है और क्लियर करने का जो तरीक़ाकार है वो उन तक पहुँच सके, उनको पता होना चाहिए। तो अभी जो है ना इसका अल्टरनेटर मैं रिमूव कर लूँ, फिर आपको बाहर निकाल के ना घुमा के आपको दिखाता हूँ मैं। फ्रेंड्स, ये वीडियो जो है ना मैं आपके साथ इसलिए शेयर कर रहा हूँ, चाबी लगा लो यार यहाँ पे। इसका जो अल्टरनेटर है ना, जो इसके बैरिंग है, वो इसके बैरिंग चेंज करने की ना एक ट्रिक है। अगर आप उस तरीके से इसका जो बैरिंग है वो रिप्लेस नहीं करोगे तो अल्टरनेटर जो कंप्लीट है ना वो ख़राब हो जाएगा। फिर आपको जो अल्टरनेटर है ना वो न्यू डालना पड़ेगा। वो भी मैं आपको लास्ट में ना बताऊँगा जब इसका अल्टरनेटर रिमूव करूँगा। इसके अल्टरनेटर की जो बैरिंग है ना वो इंस्टॉल करेंगे, रिप्लेस करेंगे। ऊपर वाला जो इसका 12 mm का बोल्ट था ना वो हमने खोल लिया। अभी जो इसका कनेक्टर है ना वो रिमूव करेंगे। कंप्लीट प्रोसीजर जो है ना, तरीकाकार जो है वो मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ फ्रेंड्स। कनेक्टर इसका रिमूव कर रहे हैं फ्रेंड्स। ये ला के इस तरह से दबाएंगे, ऊपर नीचे करेंगे तो ये खुल जाएगा। और ये 10 mm का जो नट था ना वो भी हमने रिमूव कर दिया है। अभी 14 वाला बोल्ट जो था ना वो लड़का खोल रहा है, बड़ा बोल्ट। हाँ बेटा खोलो। ये खोल रहा है, जनरेटर को हिला भी रहा है और बोल्ट भी खोल रहे हैं। परली साइड से ना इसे लेके आओ, सलेंसर की परली साइड से, लेफ्ट साइड से अल्टरनेटर को निकाल के आओ, फटे पे लेके आओ इसको। अल्टरनेटर ना अभी बाहर निकाल रहे हैं। हाँ निकालो यार, इसी साइड से अल्टरनेटर निकलते हैं हमेशा। अल्टरनेटर जो है ना वो हम बाहर निकाले हैं। अभी लड़का इसको घुमाएगा तो मैं आपको जो है ना नॉइस की आवाज़ सुनाऊंगा। हाँ घुमाओ, हाँ घुमाओ अल्टरनेटर। ये शोर कर रहा है बहुत ज़्यादा, दोबारा घुमाओ। इसे अभी खोलते हैं, इसका जो बैरिंग है ना वो आवाज़ कर रहे हैं। अभी अल्टरनेटर के जो कवर है ना वो रिमूव कर रहे हैं हम। हाँ अल्टरनेटर में जो है ना काफ़ी मिट्टी है, ये काफ़ी मिट्टी है इसमें, ये आप देख सकते हो। ये वाले बोल्ट खोलो इसके। जो 8 mm के लंबे बोल्ट थे ना, ये 4 बोल्ट वो मैंने रिमूव कर दिए। और अभी जो है ना इसका कारम ब्रश होल्डर है ना, इसके जो सेक्रू हैं, ये 2 सेक्रू ये हम खोलेंगे। ये खोलो, हल्की सी चोट लगा के ना इनको खोलो। कारम ब्रश होल्डर के जो सेक्रू थे ना वो भी हमने रिमूव कर दिए। हटाओ। अभी इसकी जो ऊपर वाली प्लेट है ना, नीचे वाली प्लेट को हल्की सी ठोकर लगाएंगे, जो ऊपर वाली प्लेट है ना वो आ जाएगी। इस तरह से भी निकल आता है ये बैरिंग की सिचुएशन आप देख रहे हो। इस बैरिंग की शोर है। आगे वाला बैरिंग चेक करें, आगे वाले बैरिंग में से भी आवाज़ है। रूटर जो है ना, रूटर को आप बांग पर ना इसी तरह से टाइट करेंगे। नीचे इसके जो ये पत्रियाँ होती है ना, ये भी टेढ़ी ना हो, इसे जायज़ टाइट करेंगे। उसके बाद जो है ना 22 की गोटी और टामी से नहीं से खोलेंगे। हाँ खोलो। ये जो है ना इस तरह से खुलेगा। करो रिमूव करो इसे। अच्छा इसके अंदर वाचल छाचल नहीं होती, ये देख रहे हो आप। इसकी प्लेट दिखाओ, प्लेट की ऊपर नीचे करके प्लेट दिखाओ इस तरह से यार, इस तरह से। ये देख रहे हैं इसमें प्ले है। ये दोनों साइड से ना इसे बराबर जोर लगाएंगे, ये जो प्लेट है ना ऊपर आ जाएगी। बैरिंग ने अभी चक मारा हुआ है, बैरिंग जाम है जिसकी वजह से प्लेट जो है ना ऊपर नहीं आ रही। हल्का से इसे ऑयल लगाएंगे। ऑयल लेके आओ, ऑयल डालो इधर, नहीं तो इसे खोल के ना प्लेट जो है वो बाहर निकल आएगी। हल्का से यहाँ पर ठोकर लगाएंगे।
पहले हम इसको एक माल लगा रहे हैं रूटर वाली शाफ्ट को, फिर इसके जो दोनों बैरिंग है ना वो न्यू डालते हैं। और इसके जो आगे प्लेट वाला बैरिंग है ना उसको डालने की जो है ना एक ट्रिक होती है। अगर आप गलत डालोगे, इसके जो बैरिंग का जो बाहर वाला साइज़ होता है ना, आउट साइज़, वो ख़राब हो जाएगा। उसके बाद जो है आपको जो अल्टरनेटर है ना वो कमल रिप्लेस करना पड़ेगा। अगर किसी के पास वो प्लेट पड़ी होगी फिर तो काम हो जाएगा, अगर प्लेट नहीं पड़ी होगी फिर आपके लिए ना मसला बन जाएगा। इसीलिए ये जो वीडियो है ना मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ फ्रेंड्स। कोरोला जो न्यू मॉडल है ना, एक वायर वाला जो उसका अल्टरनेटर है और ये एक वायर वाला अल्टरनेटर है, इन दोनों का ना यही सीन है। हाँ अब निकालो, आता है बाहर। ये इस तरह से जो प्लेट है ना वो बाहर आ गई है। ये इसका बैरिंग है फ्रेंड्स। ये जो है ना बिट लगा के ना इसे हल्की हल्की ठोकर लगाएं, इतनी ज़्यादा भी ठोकर नहीं लगानी, प्लेट टूट जाती है। इनकी प्लेटें ना नाजुक होती है। अल्टरनेटर जो है ना सिल्वर की प्लेटें होती हैं। हाँ अब टी राड में फंसा के ना बिट हल्की सी ठोकर लगा के खोलो इसे। ये जो इसके अभी बोल्ट है ना जो इसके सेक्यूर हुए हैं वो खोल रहे हैं। ये देख रहे हैं लड़का खोल रहा है अभी। ये जो है ना ये खोल रहे हैं अभी। खोलो खोलो इस तरह से ना जो चारों इसके पेच है ना वो खोल लेंगे। बैर निकालने के लिए लेके आओ यार टूल। ये चारों पेज खोलने के बाद ना प्लेट बाहर निकाल लेंगे। ये नहीं लगेगी, छोटी लेके आओ। हाँ हल्की सी ठोकर लगाओ। बस ये इसका बैरिंग था। और बैरिंग का जो नंबर है ना वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। ये नंबर है 336। स्क्रीन पे टच करो यार। हाँ ये 336-2RS। और इसके ऊपर भी एक होता है 336 होता है नंबर लिखा हुआ। ये भी आप देख सकते हो 336-2RS। अभी जब इस बैरिंग को बिठाएंगे ना हल्का सा ऑयल लगाओ, हल्का सा ना इधर ऑयल लगाओ। अभी देख रहे हैं इसकी साइड में ना जंग लगा हुआ था, हल्का सा ऑयल लगा दिया। अभी बैरिंग को भी हल्का सा ना इस साइड पे ऑयल लगाओ। फिर जैसे ही बिठाएंगे ना हल्की सी ठोकर लगाएंगे तो बैरिंग जो है ना एग्जैक्ट बिल्कुल हल्की सी ठोकर पे बैठ जाएगा। लगाओ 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 जल्दी। और बैरिंग की जब ठुकाई करते हैं ना इसे हैमर से जब ठोकर लगाते हैं तो इसको बिल्कुल बराबर बिठाते हैं और नीचे से भी बराबर बिठाते हैं। अब इस जो बैरिंग को है ना ठोकर मैं खुद लगाऊंगा। पुराना इसका बैरिंग रखेंगे ऊपर। बैरिंग रखने के बाद ना ये टूल रखेंगे, उसके बाद ना इसको ठोकर लगाएंगे। ये आप बैरिंग देख रहे हैं ये बैठ रहा है। ये साइड मेरी तरफ करो, एक साइड से जो है ना नहीं बैठ रहा। ये देख रहे हो आप, इस साइड से भी इसको बिठाएंगे। इस साइड से दिखाओ यार, इस साइड पे आ जाओ, इस साइड से दिखाओ। अभी जो बैरिंग है ना ये बिल्कुल होके बैठ गई है। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरीके से ना आप बैरिंग बिठा सकते हो। नीचे से मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो है ना बिल्कुल होके बैठ गई है। अभी इसे हल्की सी ठोकर लगाएंगे इस तरह से। ये जो है ना इस तरह से इसे ठोकर लगाएंगे। ठोकर भी बता देगी कि बैरिंग बैठा है कि नहीं बैठा। हल्का सा ना ये नहीं बैठा था, अभी जो है होके बैठ गई है। इसकी जो बाहर वाली कनी होती है ना उस पर मैंने ठोकर लगाई। आप दिखाओ यार। अब जो है ना फ्रेंड्स ये बिल्कुल बैठ गई है। दिखाओ, इसकी प्लेट साफ करो, लगा दो। इसी तरीके से जैसे खोला था ना उसी तरह से हम इसे फिट कर देंगे। ये जो एडजस्ट वाली पुल्ली है ना इसमें भी आवाज़ है। ये इसका बैरिंग जैसे ही घुमाएंगे ना इसका जो बैरिंग है ना इसका भी बैरिंग रिप्लेस करेंगे। इसमें मेरे ख्याल में 62 नंबर है, 62 नंबर। इसकी जो एडजस्ट वाली पुल्ली थी ना उसका बैरिंग जो है इस तरह से रिमूव कर सकते हो आप। वाचल इसकी बाहर आ।
इसके अंदर वाली जो कौन है ना वो बाहर निकालें। ये 6203 नंबर का वायरिंग है, 6203 नंबर का, ये 6203। ये भी बेरिंग बिठा दिया फ्रेंड्स, ये भी आप देख सकते हो। और दूसरा ये जो बेरिंग था ना, ये भी बेरिंग बिठा दिया, न्यू वन बेरिंग इंस्टॉल कर दिए हैं तीनों। अब इंशाल्लाह बिल्कुल गूंगा होगा अल्टरनेटर जो है ना, कोई आवाज़ शोर नहीं होगा। जिस मेन मकसद के लिए इस अल्टरनेटर की मैंने वीडियो बनाई थी ना, इसके बेरिंग जो रिप्लेस करने वाले थे, इस प्लेट के अंदर ये ना प्लास्टिक का बुश होता है, ये बेरिंग साइज़ है। ये आप इसका एक ये कट देख रहे हो, एक कट है, और ऊपर से आप इसकी ये घुरियाँ देख रहे हो, ये साइड पे एक ये घुरिया एक ये घुरिया इस प्लेट में आएंगी। ये आप देख रहे हो प्लेट के अंदर भी ये इसकी ना घुरियाँ हैं। ये आप इसमें सही बिठाएँगे, फिर आप इस रूटर के ऊपर बिठा देंगे प्लेट को। पहले आप इधर आयल लगाएंगे, हल्का सा इसको भी आयल लगाएंगे और हल्का सा अंदर भी आयल लगाएंगे, ताकि जब ये प्लास्टिक का बुश बिठाए ना, जो बिल्कुल इजीली बैठ जाए। अंदर लगाओ आयल। ये जो भी इसका बुश है ना, ये अभी बुश बिठा रहे हैं इसका। ये जो तीनों घुरियाँ हैं ना, ये अपनी जगह पर बिल्कुल बैठ गया है। अगर ये गलत बैठेगा ना, फिर ये बैठेगा भी नहीं, बिल्कुल टाइट भी नहीं होगा। अभी आयल लगाए, अभी ये बिल्कुल ओके जो है ना बैठ गई है। ये इसकी मेन जो इसके कंपोनेंट्स की इंस्टॉलेशन थी ना, ये चीज़ आपको दिखानी थी फ्रेंड्स। अभी ये ओके है, बस ये बैठ गया है, इसको बिठा दो, नहीं तो ये निकल भी आएगा हल्का सा ना। अभी इसको निकालते नहीं है, बस ये बैठ गया है। अभी ऊपर वाली जो इसकी प्लेट थी ना, वो बिठा रहे हैं। ये इस साइड पे आएगी। हल्की सी ठोकर लगाएंगे इसको, ये भी हाथ से इसे ठोकर लगाए, ये बैठ गई है। हल्का सा भी ऊपर है, ये अभी बैठ जाएगा, इसकी टेंशन नहीं है। ऊपर वाली प्लेट को हाथ रख, ये देख रहे हो फ्रेंड्स, ये बिल्कुल होके बैठ गया। अब जैसे खोले तो उसी तरह से फिट कर देंगे इसे। नमाज का टाइम है, नमाज पढ़ते हैं, उसके बाद जो है ना इसे गाड़ी में लगाएंगे। अभी अल्टरनेटर के जो बेरिंग है ना, वो हमने रिप्लेस कर दिए हैं। अभी इसकी नाइस मैं सुनवाता हूँ आपको। जो इसकी पहले नाइस थी ना, अल्हम्दुलिल्लाह वो अब नहीं है नाइस। अल्टरनेटर जो है ना अब खामोश है। अभी इंस्टॉल कर रहे हैं हम इसे अल्टरनेटर को। फुल रेस दे के ना एकदम से छोड़ देना। हाँ, 2 रेस हाथ रखिए, हल्का सा। हाँ, हल्की रेस दे के साथ। हाँ बस। अभी जो अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी जो है ना ओके है, बिल्कुल भी अब नाइस वगैरह कुछ नहीं है। हल्की रेस दे के छोड़ो, मतलब खोड़ो, ऐसे रेस दे के ना पाँव हटा लेना उधर से। अभी जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह ओके है गाड़ी। अभी जो है ना आपको दिखाता हूँ मैं। फुल रेस दे के छोड़ दो, इतनी फुल भी नहीं देना, इंजन बाहर आ जाए। हाँ बस। इसके हम प्लग वगैरह खोलने लगे थे, इसलिए हमने जो इसका एयर क्लीनर है ना वो खोला था। अभी अल्हम्दुलिल्लाह जो गाड़ी है ना बिल्कुल ओके है। डियर फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। हमारे चैनल पर बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जो वीडियो तो देख रहे हैं, ना ही वो हमारी वीडियो को लाइक करते हैं और ना ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि बराए मेहरबानी आप भी हमारी वीडियो को लाइक किया करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया करें। मैं आपसे दोबारा रिक्वेस्ट करूंगा कि ये जो हमारी गाड़ियों के फॉल्ट के रिलेटेड वीडियो होती है, जो नए लड़के हैं इस फील्ड में, हम भी खुद भी सीख रहे हैं, और जो सीखने वाले लड़के हैं ना उनके साथ इस वीडियो का लिंक शेयर करें, ताकि वो ये वीडियो देखें, ताकि वो इस इल्म से मुस्तफ़ीद हों और उन्हें पता चले कि गैस से गाड़ियों का फॉल्ट जो है ना वो डायग्नोस किया जाता है और किस तरीके से क्लियर किया जाता है। गाड़ी भी अल्हम्दुलिल्लाह ओके है फ्रेंड्स।